हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम केस। अगर आप भी यूज़ करते हैं इन्फिनिक्स GT30 का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल होने वाली है। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं अगर आपके फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो वॉल्यूम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, कैसे सही करना है, इस वीडियो में बताएंगे। साउंड या वॉल्यूम प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। यहाँ पर आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है, आप जो है थोड़ा नीचे चले आइएगा। नीचे आने पर एक ऑप्शन आपके फ़ोन में मिलता है स्पेशल फंक्शन नाम से। आप स्पेशल फंक्शन पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। जिन लोगों के फ़ोन में अगर ऑप्शन कोई ना दिखाई दे जो मैं बता रहा हूँ तो उनको दूसरा तरीका भी आगे मैं बता रहा हूँ। अभी यहाँ पे देखेंगे जिनके फ़ोन में एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन वो लोग इस पर क्लिक करेंगे। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आगे दूसरा तरीका आपको बता रहे हैं। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद नीचे आते हैं। नीचे आने पर एक ऑप्शन हमारे फ़ोन में मिल जाता है ऑडियो एडजस्टमेंट नाम से। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मोनो ऑडियो दिख जाता है। तो यहाँ पे ये तरीका हो गया, स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आएंगे। आप अगर नहीं ऑप्शन है तो सबसे ऊपर सेटिंग में सर्च कर लीजिए मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे डायरेक्ट आप आ जाते हैं ऑडियो एडजस्टमेंट में। मोनो ऑडियो के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद आप अपने फ़ोन में कोई म्यूजिक चला लीजिए, कोई रिंगटोन, म्यूजिक, गाना कुछ भी। और इसके बाद ऑडियो बैलेंस इसको राइट साइड करिए या लेफ्ट साइड या सेंटर में यानी बीच में। आपको जहाँ पे बेटर साउंड मिले आपके फ़ोन में वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए, वॉल्यूम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।